अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मॉन्टेसरी लर्न विद फ़न। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम कौन सा लेटर सीखने जा रहे हैं? आज हम लेटर सीखने जा रहे हैं लेटर प, और उसकी एक्टिविटी होगी, एक्शन होगा। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं हम अपनी एक्टिविटी की तरफ। आज हम कौन सा लेटर पढ़ेंगे? फ। अब मेरी बारी है। पहले मम्मा कर ले, फिर आपकी बारी। Sensitize your hand, put your hand here and trace it. P. फ फ फ P. Now your turn. Sensitize your hand. Put your hand here. P. Trace it again. फ P. Very good. P. Okay. एक्शन करें। जब हम कैंडल को उड़ाते हैं तो हम क्या आवाज साउंड करते हैं? फ। जब हम कैंडल को बुझाते हैं तो क्या साउंड आती है? फ। आप भी करें। अपनी फिंगर ऐसे रखें। ये है कैंडल। ओके ओके, ये कैंडल है, ये फिंगर नहीं, ये कैंडल है। ओके, इसको हम इसको बुझाएंगे तो क्या साउंड करेंगे? फ फ फ। आप भी करें। अच्छा चलें, फ का एक्शन क्या है? फ पाकिस्तान, फ पीकॉक, फ पिज्जा। चलें, अब हम राइटिंग करेंगे। मेरी बारी है। यस, आपकी बारी है। नो, वली करेंगे लेकिन। हाँ जी ठीक है, डालते हैं। चलो। पूरा सर्कल करो ना ऐसे। चलो दोबारा करें। राइट इट अगेन। वेरी नाइस। Which letter is this? Yes. वेरी गुड। चलिए क्लैपिंग करें, बोलिए अपने लिए क्लैपिंग करें। जी, तो यहाँ पे बारी आती है हमारी बहुत ही इंटरेस्टिंग सी एक्टिविटी की, और हमने बनाया था पिज़्ज़ा। सबसे पहले एज़ यूजुअल हमने लेटर फ में कलर करवाया था, और यहाँ पे हमारे से हो गई एक छोटी सी मिस्टेक। हमने फ्रंट कैम ऑन करके अपनी वीडियो रिकॉर्ड की, और जब हम करने लगे एडिटिंग तो पता चला कि हमारा लेटर ई तो इसमें उल्टा नज़र आ रहा है। तो फिर हमने अपना ये वाला पार्ट जिसमें हमने एक्टिविटी की थी उसको हमने कट नहीं किया, और उसको एज़ इट इज़ ही हम लोगों ने इंक्लूड कर लिया अपनी वीडियो में, क्योंकि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था हमारा दोबारा से पूरी एक्टिविटी को परफॉर्म करना। तो जस्ट इग्नोर इट कि लेटर पी उल्टा क्यों नज़र आ रहा है। ठीक है, तो अब हम देखिए यहाँ पे पिज़्ज़ा बना रहे हैं। सबसे पहले मैंने एक कार्डबोर्ड लिया था, उसको राउंड शेप में कट किया था, रेड कलर का कलर लगाया था, हमने सॉस उसके ऊपर जो था वो प्रिटेंड किया कि हमने सॉस लगाया। जब वो ड्राई हो गया कलर, तो मैंने पेपर्स जो है वो कट करके रखे हुए थे चिकन की शेप में, और ऑलिव्स की शेप में, और अनियन की शेप में। और सबसे पहले हमने इस पे चिकन जो है वो लगाया, देन जो है वो अनियन लगाए, और उसके ऊपर ऑलिव्स। तो यहाँ पे हमारा हो गया था पिज़्ज़ा रेडी। इसके साथ साथ मैंने बच्चे को इन सब चीज़ों के नेम भी बताए। तो एक ही एक्टिविटी से कितने ढेर सारे बेनिफिट हमने ले लिए और बच्चे को कितना कुछ लर्न करवा दिया। ये होती है फ़न एक्टिविटी। अगर आपके दिमाग में भी इस तरह की कोई फ़न एक्टिविटी है तो वो अपने बच्चे के साथ आप परफॉर्म कर सकते हैं। और यहाँ देखें हमारा पिज़्ज़ा डन हो गया, और बच्चे ने बहुत ही इंजॉय किया। एक्चुअली मेरे बेटे को पिज़्ज़ा बहुत पसंद है, तो मैंने सोचा कि लेटर पी की एक्टिविटी हम पिज़्ज़ा ही कर रख लेते हैं। ये देखें जी हमारे पिज़्ज़ा की फ़ाइनल लुक। ये तो थी हमारी आज की एक्टिविटी। मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।